तो ये दोस्तों, आज हम फ्री फायर के न्यू मोड पर एक वीडियो डालने वाले हैं। मुझे टेस्ट क्रिएशन प्रो भाई ने बोला था कि फ्री फायर के कोई से भी एक मोड पर वीडियो डालो, तो इसलिए हम किल सेकर जो नया मोड है उस पर वीडियो बनाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये मोड को चालू होने में थोड़ा टाइम लगता है। चलिए दोस्तों, फर्स्ट एक्सपीरियंस के साथ वीडियो शुरू कर रहे हैं। अरे यार, कोई बात नहीं दोस्त, चलो फिर से देखते हैं। हमको संभाल के जाना होगा, नहीं तो वो हमको ही उड़ा देगा। देखिए, ये नज़र रहती है, नज़र। तो दोस्तों, मुझे कमेंट करके बताना कि आप कौन सी गन लेते हैं। ये मोड भी अच्छा है दोस्तों।
यार मज़ा आ रही। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपका कमेंट और हमारा बताना मतलब वीडियो अपलोड करना एक ही बात है। चलो दोस्तों देखते हैं कि एनिमी को अब कैसे मारे। देखो दोस्तों हमारा बुरा हो गया। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और कमेंट में मुझे बताइए कि गेम प्ले आपको पसंद आया क्या नहीं। तो थैंक यू दोस्तों। देखिए दोस्तों हमारा स्कोर भी बढ़ा है। अगर आपको मेरी आईडी दिख रही है तो मुझे फ्री फायर में आप मैसेज कर देना, ये रही मेरी आईडी। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टॉप करते हैं और आपको पहुंचाते हैं।